जूस पिला दो, मौसम्बी का जूस पिला दो, मूड ऑफ है मेरा। ये रील देखकर ना मेरा भी मन कर गया जूस पीने का। तो फिर क्या था, मैं और मम्मी चले गए खेत पर मौसम्बी तोड़ने के लिए। मम्मी मौसम्बी तोड़ रही थी और मैं इनके साथ खेल रही थी। जब हम छोटे थे तब हम यहाँ पे आया करते थे और इनको बॉल बनाकर हम खेलते थे। फिर जो डांट पड़ती थी अम्मा से, मौसमी सारे छोटे छोटे तोड़ लिए इसलिए नहीं, खेत खराब हो गया है इसलिए डांट पड़ती थी। अब थोड़ी मेहनत करने के बाद हमारा जूस बनके हो गया है तैयार और अब इसको पीते हैं एंड एंजॉय। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल।